अरे यार, आज मुझसे एक बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई। मैं रात का खाना खाना भूल गया और अब 8 बज चुका है। मुझे खाना नहीं खाना, क्योंकि मेरे ट्रेनर ने मुझे बोला है कि रात में 8 बजे के बाद आपको खाना नहीं खाना है, क्योंकि अगर आपने 8 बजे के बाद खाना खा लिया तो आपका वेट बढ़ जाएगा। आपका वेट कैसे बढ़ सकता है? कोई एक रोटी है जो आप 8 बजे के पहले खा रहे हो और उसी रोटी को आप 8 बजे के बाद खा रहे हो। दोनों में कैलोरीज सेम है, दोनों में न्यूट्रिशन सेम है, कुछ भी नहीं बदला। जो बदला है वो सिर्फ टाइम बदला है। और आपका वेट टाइम के हिसाब से नहीं बढ़ता है। आपका वेट तब बढ़ता है जब आपके रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ कैलोरीज से आप ज़्यादा इंटेक कर लेते हो। सो बिल्कुल निश्चिंत होकर खाइए। आप मॉर्निंग में खा रहे हो, चाहे आप नाइट में खा रहे हो, आप कभी भी खाइए। बस एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आपको कैलोरीज इंटेक बढ़ानी नहीं है अपनी रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ कैलोरीज से, और आपका वेट रात में खाना खाने से या दिन में खाना खाने से बिल्कुल भी नहीं बढ़ता है।